हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। अजवाइन इस सभी के घरों में मिलने वाली एक औषधि है। आमतौर पर ये रसोई में एक मसाले के रूप में इस्तेमाल होती है, लेकिन इसमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी फंगल तत्व होते हैं। इसके अलावा इसमें कैल्शियम, फास्फोरस और मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये स्वाद में कड़वा होता है, लेकिन इसके बावजूद इसके सेवन से आपको ढेर सारे हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। तो चलिए आज हम आपको अजवाइन के सेवन के तरीकों के बारे में बताते हैं कि आप अजवाइन का किस तरह से सेवन कर सकते हैं, जिससे आपको सर्दी, जुकाम या वजन कम करने में मदद मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं अजवाइन के काढ़े की। इसके लिए आप 1 चम्मच अजवाइन, कुछ तुलसी के पत्ते, आधा चम्मच अदरक पाउडर और 1 लौंग, 5 काली मिर्च, आधी चम्मच हल्दी और आधा कप पानी और 2 चम्मच गुड़ ले लें। इन सारी चीजों को एक साथ उबाल लें। उबालने के बाद इसे छान लें। अगर आप इस काढ़े का सेवन रोजाना खाना खाने के बाद लगातार 3 दिन तक करते हैं, तो इससे आपको सीने की जकड़न, सर्दी और कफ में बहुत फायदा होगा। अब बात करते हैं अजवाइन की पोटली की। इसके लिए आप 2 चम्मच अजवाइन को तवे पर भून लें जब तक कि उसकी महक ना चली जाए। इसके बाद एक मलमल के कपड़े में इसे लपेटकर पोटली की तरह बना लें और इसे अपने सीने पे रगड़े या हल्के हल्के नाक पर रगड़े। इससे आपको सीने की जकड़न, नाक का बहना और कफ आदि से छुटकारा मिलेगा। अब बात करते हैं अजवाइन और लहसुन की पोटली की। इसके लिए आप 2 बड़े चम्मच लहसुन की कली को लेकर 1 चम्मच अजवाइन के साथ तवे पर भून लें। इसके बाद एक मलमल के कपड़े में इसे बांधकर पोटली बना लें। अब इस पोटली से निकल रहे धुएं को सूंघने की कोशिश करें। इससे आपकी नाक बहने की समस्या, साइनस और कफ आसानी से दूर होगा। अजवाइन और गुड़ का मिश्रण। कफ से छुटकारा पाने के लिए आप अजवाइन और गुड़ के पाउडर का मिश्रण बना लें और रोजाना इसका 1 चम्मच सेवन करें। आपको बता दें कि जब भी आप अजवाइन और गुड़ का मिश्रण बनाएं तो इसे थोड़ा ही बनाएं, क्योंकि इसे ज्यादा बनाने पे ये खराब होने लगता है। अजवाइन का पानी। इसके लिए आप पानी को उबाल लें, फिर उसमें अजवाइन डालें। इसके बाद इस पानी को छान के इसमें शहद मिलाएं। ये कफ और जुकाम के साथ साथ आपके वजन को भी कम करता है। और अब बात करते हैं अजवाइन के तेल की। सरसों का तेल, नारियल का तेल या फिर मसाज करने वाले किसी भी तेल में आप अजवाइन के तेल को मिला लें। फिर इसे थोड़ी देर के लिए गर्म करें। जब तेल बर्दाश्त करने लायक गर्म हो जाए तो इसे अपने सीने और पीठ पर लगाएं। ऐसा करने से आपको सर्दी, जुकाम, कफ और साइनस से आराम मिलेगा। तो ये अजवाइन के अलग अलग इस्तेमाल के तरीके हैं जो आपको सर्दी, जुकाम से छुटकारा दिला सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहिए बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।